हिना जी, आपके लिए शायरी है, जरा ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि इस शायरी को सिर्फ आपके लिए अपने प्यारे हाथों से लिखी हुई हिना जी। तो चलिए शायरी को स्टार्ट करती हूँ। हिना जी, हमें जरूरत नहीं किसी अल्फाज की, हिना जी हमें जरूरत नहीं किसी अल्फाज की, प्यार तो चीज है बस एहसास की। पास होते आप तो मंजूर कुछ अलग ही होता, कि पास होते आप तो मंजूर कुछ अलग ही होता, लेकिन दूर से खबर हमें आपका हर धड़कन की, लेकिन दूर से खबर हमें आपका हर धड़कन की।